क्या तुमने कभी सोचा है हमें जमाई क्यों आती है? ये सिर्फ इसलिए नहीं होती कि हमें नींद आ रही होती है। कभी कभी जमाई लेना थकन की निशानी नहीं होता, बल्कि ये हमारे दिमाग को जगाने का तरीका होता है। बल्कि बिल्लियां, कुत्ते और परिंदे भी जमाई लेते हैं। ये हमारे जिस्म का एक कुदरती अमल है जो हम हर दिन करते हैं। जब हम थक जाते हैं तो हमारी सांस लेने की रफ्तार कम हो जाती है। जमाई लेने से हम ज्यादा ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। साइंसदानों का कहना है कि जमाई लेना दिमाग को ठंडा भी करता है। जब कोई और जमाई लेता है तो हमें भी जमाई आ जाती है। इसको कॉन्टेजियस यूनिंग कहते हैं, क्योंकि हमारा दिमाग दूसरों का अक्स बनाता है। तो अगली बार जब तुम जमाई लो, सोचना ये तुम्हारा दिमाग खुद को ठंडा, ताजा और सोचने के लिए तैयार कर रहा है।